ये साइड से देख रहा हूँ कि बिल्कुल चेन टाइट है और चेन में ऑयल भी बहुत इसमें डाला गया है, लेकिन फिर भी इसमें आवाज क्रिएट हो रही है दोस्त। तो आपको जब करना क्या स्पीकर होगा, उठाने और पे इधर से चेन से आपको एल की कट नाट को कट सबसे का पहले आवाज खोल आता करके है तो यहाँ ऐसे खोलना है, आगे इस पॉकेट खोल खोल के लेना करके होगा। ये देखो, इसको पलटा और दें। ये किसका वजह से हो रहा है वो आपको दिखाने वाला हूँ। और ऐसा प्रॉब्लम आएगा कि चेन जब बिल्कुल होता है तो टाइट है दांत कट जाता है। और चेन में ऑयल भी डाला गया है, लेकिन इधर से आवाज हो रहा है। मतलब जब भी चलता है तभी इसमें आवाज आ जाता है। तो आपको करना क्या होगा दोस्त, ये देखो, आप समझ सकते हो, ये क्रॉस हो गया है और आपको करना क्या होगा, ऐसे पलटी करके लगाना होगा, तभी ये आवाज बंद होगा, नहीं तो नहीं होगा। ये देखो, हमने ऐसे पलटी करके लगा रहा हूँ, ये देखो, ऐसे आपको पलटी करके लगाना है, बस इसका काम खत्म और इसका आवाज गायब हो जाएगा दोस्त। इसी तरह टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हाजिरुल बाइक मास्टर को फॉलो करो दोस्त।